नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर मेरे YouTube चैनल पर। ये मेरी पहली अनबॉक्सिंग वीडियो है जिसमें मैं Yamaha का PSR E283 वर्जन कीबोर्ड जो है उसको मैं अनबॉक्स करने जा रहा हूँ। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। देखेंगे कि इसके अंदर कौन कौन सी वॉइसेस हैं, कौन कौन सी सॉन्ग्स हैं, कौन कौन से स्टाइल्स हैं, क्या क्या पावर ऑप्शंस हैं, मेट्रोनोम एंड टेम्पो बीट्स, क्या क्या कीज़ हैं, कौन कौन से FX किट्स हैं, इंडियन किट्स, अरेबियन किट्स। सो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं। सो ये फुल साइज़ कीबोर्ड है। इसकी मैं प्राइस भी एंड में बताऊंगा कि मैंने कितने में लिया था। सो ये मेरी पहली अनबॉक्सिंग वीडियो गाइस। तो सबसे पहले तो अपने को मिलता है बुक रेस्ट। इसको मैं रखता हूँ थोड़ी देर इस तरफ। उसके बाद सेकंड चीज़ मिलती है अपने को अडेप्टर। उसके बाद अपने को मिलता है मेन कीबोर्ड। इसको भी अपन रखते हैं पीछे। उसके बाद दो थर्मोकोल के सेट्स हैं इसकी प्रोटेक्शन के लिए, ताकि ट्रांसपोर्टेशन या कहीं आप स्टोरेज में रखें इसको तो कुछ डैमेज ना हो कीबोर्ड को। उसके बाद मिलती है दो ज्ञान की किताब Yamaha की तरफ से, इसको भी देखेंगे क्या है। और मिलता है एक वारंटी कार्ड। यस, वारंटी कार्ड है प्रोडक्ट रजिस्ट्रेशन के लिए। सो सबसे पहले बॉक्स को साइड में रखते हैं। बस बॉक्स के अंदर ज़्यादा कुछ भी नहीं है, साइड में रखते हैं। ये गया बॉक्स। सो ये है ऑनलाइन मेंबरशिप का कार्ड, जिसको जब भी आप Yamaha का प्रोडक्ट लेंगे तो आपको इसका जो सीरियल की है उसके हिसाब से इस वेबसाइट पे आपके नेम और आपकी एक वैलिड आईडी के साथ आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा कि ये प्रोडक्ट आपने लिया है। सो थर्मोकोल के सेट्स साइड में रखते हैं। ये वाला भी साइड में रखेंगे। ये कुछ ज्ञान की किताब पढ़ने के लिए। खैर पढ़ता तो कोई नहीं है, मगर फिर भी अगर आपको पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हैं। सो ये दो ज्ञान की किताबें, इनको देख लेते हैं गाइस। बेसिक बातें हैं। पावर सप्लाई, वार्निंग्स, इंफॉर्मेशन, हैंडलिंग, लोकेशंस, मेंटेनेंस और इसके कुछ बेसिक फंक्शंस। सो वो मैं आपको ऐसे बता दूँ। इसकी वैसे नीड तो नहीं है क्योंकि सबको बहुत अच्छे से कीबोर्ड चलाना आता है, और जिनको नहीं आता है वो सीख लें। तो सबसे पहले है बुक रेस्ट। ये वो बुक रेस्ट है जो आप कीबोर्ड के ऊपर लगा के जब भी आपको कोई नोट्स देख के बजाने हो तो आप उससे बजा सकते हैं, ठीक है। तो बुक रेस्ट को भी अपन रखते हैं साइड में थोड़ी देर के लिए। नेक्स्ट अपने को मिलता है पावर का ऑप्शन। सो गाइज इसमें ऑलमोस्ट AC अडेप्टर है ये। इनपुट इसका है 100 to 40 वोल्ट, और इसका जो आउटपुट है और जो इसका इनपुट होगा वो 12 वोल्ट 0.7 एम्पियर होगा, ठीक है। तो चलिए इसको भी साइड में रखते हैं। अभी कीबोर्ड अनबॉक्स करते हैं। गाइस बी केयरफुल विद योर इंस्ट्रूमेंट्स, क्योंकि ये सिर्फ एक इलेक्ट्रॉनिक बाजा नहीं है, इट्स इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक का एक अच्छा खासा पार्ट है। डिजिटल मोड में है बट इट्स स्टिल म्यूज़िक। ओके, सो पहले तो इसके पावर ऑप्शंस देख लेते हैं जो आपको सामने दिख रहे हैं। सामने आपको Yamaha की ब्रांडिंग दिखेगी। दो स्पीकर्स हैं, 61 कीज़ हैं, फुल साइज़ कीबोर्ड है। सो ये सब भी मैं आपको दिखाऊंगा। पहले इसका पावर ऑप्शन देख लेते हैं। सो यहाँ लिखा हुआ है 12 वोल्ट + DC। सो यहाँ पे है 12 वोल्ट का। DC और AC दोनों पावर है, क्योंकि बैटरी से भी चल सकता है। इसके अंदर 6AA वाले सेल, 6AA आई थिंक AAA सेल्स लग सकते हैं। तो DC तो वो हो गया, और AC से आप डायरेक्ट इसको पावर दे के जा सकते हो। सस्टेन का है। सस्टेन मीन्स इसका जो पेडल होगा, पावर पेडल, प्रेशर पेडल, उसको लगा सकते हो। फोन्स और आउटपुट मीन्स आपको जब भी किसी प्रोग्राम में या किसी भी लाइव फंक्शंस में इसको प्ले करना है तो इसका आउटपुट आप मशीन को कैसे देंगे, तो वो केबल आएगी जैक टू जैक लगा के आप उसको दे सकते हैं। और एक लास्ट ऑप्शन दिख रहा होगा आपको यहाँ ऑक्स इन का। ये ऑक्स इन मतलब है अगर आपको जैसे प्रैक्टिस करनी है और आपके पास फ़ोन है, फ़ोन से आप फ़ोन का आउटपुट इसके स्पीकर को दे दो तो आप जो प्ले करोगे, जो फ़ोन में प्ले होगा, दोनों एक साथ इन स्पीकर में आपको सुनाई देंगे, ठीक है। तो चलिए अब इसके ऊपर देखते हैं। सबसे पहले इसको पावर ऑन करते हैं। तो पावर ऑन के लिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पे एक एक्सटेंशन नीचे लगा रखा है, उसको दिखाने की ज़रूरत तो नहीं है वैसे। सो ये है मेरा 12 वोल्ट का पावर इन। 12 वोल्ट का पावर इन हो चुका है।
इसके बाद इसकी थोड़ी सी केबल टेंगल हो चुकी है, इसको सही करते हैं। ओके, पावर अपनी है इधर। ओके गाइस, तो गाइस मेरा कीबोर्ड जो है वो ऑन हो चुका है। अब मैं आपको सुना के दिखाता हूँ। तो ये तो था इसका बेसिक। अभी इस पे ग्रैंड पियानो जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है वो आता है, ठीक है। तो एक बार इसका रिव्यू देख लेते हैं, एक एक चीज़ मैं बता देता हूँ। सो गाइस, सबसे पहले तो है यहाँ पे एक पावर बटन, उसके बाद है मास्टर वॉल्यूम का। मास्टर वॉल्यूम मीन्स इसका कीबोर्ड का आउटपुट प्लस जो भी आपका ऑक्स का इनका आउटपुट होगा, जो फ़ोन से मैंने बताया था वो सबको एक साथ कंट्रोल करेगा, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे कुछ डेमो के लिए बटन्स हैं, मेट्रोनोम का है, टेम्पो टैप है, जो भी इसकी डिफ़ॉल्ट स्टाइल्स हैं, मतलब जो बीट्स प्ले होंगी उनकी अगर स्पीड कम ज़्यादा करनी हो तो टेम्पो या टैप से कर सकते हैं। फ्रेज रिकॉर्डिंग भी इसके अंदर है, जिससे आप इसकी मिडी कीबोर्ड की जो कुछ रिकॉर्डिंग्स है वो अपने इस कीबोर्ड में ही कर सकते हैं। उसके बाद लेफ़्ट राइट के कुछ पार्ट्स हैं, और ये अलग अलग जो कलर कोडिंग सैम्पल्स हैं, जैसे ये सॉन्ग का ऑरेंज है, स्टाइल ग्रीन है, तो ये सब इन 3 बटन से कंट्रोल होंगे। अगर आप वॉइस दबाएंगे और फिर ये वॉइस दबाएंगे और यहाँ पे 1 2 3 कुछ भी दबाते हैं 1 से लेके 0 तक, तो ऊपर वाला जो पार्ट है पियानो, ऑर्गन, गिटार, बास, स्ट्रिंग्स, विंड, सिंथ, वर्ड, परकशन, ड्रम्स, अदर्स, ड्यूअल, ये सब एक्टिवेट हो जाएंगी। सॉन्ग दबाएंगे तो सेकंड वाला उसमें उस सेक्शन पे अपडेट हो जाएगा। स्टाइल दबाएंगे तो तीसरा वाला जो है जैसे पॉप, रॉक, बैलाड, डांस, स्विच, जैज, उसके बाद ये सब हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कुछ कीज़ हैं, ये प्लस माइनस का है। अगर आप दोनों एक साथ दबाएंगे तो आपका जो टेम्पो की स्पीड है, जो डिफ़ॉल्ट स्पीड यामाहा के कीबोर्ड पे है, वो वापस सेट हो जाएगी। आपको लाइक 0 वापस नहीं करना पड़ेगा, 100 पे नहीं जाना पड़ेगा। आप एक साथ दबाएंगे तो आपकी स्पीड कितनी भी हो एक साथ रीसेट हो जाएगी। दूसरा फंक्शन की है, फंक्शन की नंबर लॉक भी है, SFX किट भी है, पोर्टेबल ग्रैंड पियानो भी है। अगर आप किसी भी, अभी देखो ग्रैंड पियानो एक्टिवेटेड है यहाँ पे, ओके, यहाँ ग्रैंड पियानो एक्टिवेटेड है, तो मैं ग्रैंड पियानो बजा के दिखाता हूँ क्योंकि वॉल्यूम कम है। सो ये ग्रैंड पियानो है। ओके, सो अगर किसी भी बीट से आपको फटाफट से ग्रैंड पियानो 1 क्लिक में लेकर आना तो पोर्टेबल ग्रैंड बजा लीजिए। और आप सब कंप्यूटर चलाते ही हैं, तो कंप्यूटर में जैसे शिफ्ट का बटन होता है, तो शिफ्ट के ऊपर देखिए एक कोडिंग की इन्होंने कि शिफ्ट के ऊपर एक रेक्टेंगल सा बॉक्स बनाया हुआ है। तो जहाँ जहाँ रेक्टेंगल सा बॉक्स बना हुआ है, जैसे नंबर लॉक के ऊपर, इधर से आप इधर आएंगे तो BGM, टाइम सिग्नेचर, ये यहाँ पे भी है लेवल का, मोड का। तो अगर देखिए इस बटन के ऊपर 2 चीज़ें हैं, साउंड क्विज और लेवल, इस पर भी ऊपर 2 चीज़ें, मेमोरी कीज और मोड। तो अगर आप डायरेक्ट वॉइस का बटन दबा के इस वाले बटन को प्रेस करेंगे तो मेमोरी कीज आ जाएगा, लेकिन वॉइस दबा के, शिफ्ट दबा के फिर आप इसको प्रेस करेंगे तो मोड आ जाएगा। तो ये सब अलग अलग इसी के डिफरेंट मोड्स हैं। उसके बाद यहाँ पे स्प्लिट पॉइंट है, फिंगरिंग टाइप है, स्मार्ट कॉर्ड की है, सिंक स्टार्ट है, स्टार्ट स्टॉप है। सो गाइस, ये तो था कीबोर्ड का इंटरनल ओवरव्यू। बहुत सिंपल है क्योंकि मैंने बेसिक लेवल ही लिया है, मैंने बहुत टाइम बाद कीबोर्ड खरीदा था इसलिए। सो गाइस, ये बहुत बेसिक कीबोर्ड है, बिगिनर्स के लिए अच्छा है, बट मैं बिगिनर नहीं हूँ, मैं थोड़ा ना तो प्रो हूँ ना बिगिनर हूँ, इंटरमीडिएट लेवल प्ले कर लेता हूँ इसको। सो इसके अंदर वॉइसेस जो हैं, मतलब जो इसकी ट्यून्स हैं, लाइक स्ट्रिंग्स, जैसे स्ट्रिंग प्ले करेंगे तो जैसे ये स्ट्रिंग हो गई, फिर ये स्ट्रिंग 2 हो गई। अभी आप जो भी सुनेंगे मेरा लेवलियर माइक से सुनेंगे, ठीक है। तो ये तो होगी इसकी जो वॉइस है, मतलब ये क्या वॉइस प्रोड्यूस करेगा। तो ऐसी वॉइसेस आपको मिलेगी 410 वॉइस मिलेगी, ठीक है। उसके बाद स्टाइल्स जो अपने बीट्स प्ले करते हैं, लाइक ढोलक, हारमोनियम, कॉन्गो, पैड एक्सेट्रा, सैम्पलर पैड्स वगैरह जो भी, तो वो जो बीट्स हैं लाइक ड्रम बीट्स और जितना भी आपको बीट्स कह सकते हो, वो बीट्स आपको इसके अंदर मिलेगी 150, मतलब 150 बीट्स मिलेगी। उसके बाद इसके अंदर जो इसके खुद के सॉन्ग्स हैं, लाइक आप उनके साथ प्रैक्टिस कर सकते हो या कुछ सॉन्ग प्ले कर सकता है ये भी, तो वो सब इंग्लिश सॉन्ग्स हैं, हिंदी सॉन्ग्स इसमें नहीं है, तो वो आपको मिलेंगे 122 सॉन्ग। उसके बाद पूरी की पूरी 61 कीज इसके अंदर मिलती है। यामाहा की ब्रांडिंग सबसे टॉप पे देखने को मिलेगी, LCD डिस्प्ले मिल जाएगा, वॉइस सॉन्ग स्टाइल की 3 बटन मिलेंगे, 2 स्पीकर हैं,
इसमें पिच बेंडर आपको नहीं मिलेगा क्योंकि बेसिक लेवल है। सो पिच बेंडर का मुझे वैसे कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंट यूज़ भी नहीं था तो मैंने लिया भी नहीं। बाकी आपको पिच बेंडर चाहिए तो आप Yamaha में बहुत अच्छे सॉफ्टवेयर कीबोर्ड्स है उसमें ले सकते हैं। Casio भी है और Casio है, Yamaha है, Korg है, Roland है, बहुत सारे मतलब बहुत सारी कंपनीज है जो देती है। बेसिक सारी कंपनीज बेसिक बनाती है, इंटरमीडिएट बनाती है और प्रो लेवल का ही बनाती है। कुछ टच स्क्रीन भी होते हैं, फुल टच स्क्रीन, बट मैं इतना प्रो नहीं हूँ तो मुझे ज़रूरत नहीं थी। सो मुझे एक बेसिक कीबोर्ड चाहिए था तो मैंने ये ले लिया। ठीक है, अभी बात करें इसके स्पीकर्स की तो 2 वॉट के स्पीकर्स हैं 2.5 एम्पियर के। ठीक है, रिकॉर्डिंग है, लेसन है। हाँ, एक चीज़ और इसके अंदर अपन ये लगा लेते हैं बुक रेस्ट। बुक रेस्ट क्या होता है कि जब भी आपको किसी लाइव प्रोग्राम में प्ले करना होता है तो जब भी आपको प्ले करना हो, लाइक आपको नोट्स हाथों हाथ चाहिए उसके कि सी शार्प बजेगा या डी शार्प बजेगा, या मतलब जैसे सारे गामा पा नी सा को इंग्लिश में, वेस्टर्न म्यूजिक में ABCDEFG ऐसे डिनोट करते हैं। तो एट द सेम टाइम आप उसको देख के प्ले कर सकते हैं कि लाइक ये तो ऐसा हो सकता है। ठीक है, अभी इसकी कुछ बीट्स वगैरह मैंने निकाली है तो मैं देख के बताता हूँ। ठीक है, तो अभी बुक रेस्ट हटा देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं है। चेंज करते हैं, गिटार लगाते हैं। संतूर, सितार भी है, हारमोनियम, मैं पूरा कुछ भी नहीं बजा रहा हूँ, सिर्फ एक बीट सुनने के लिए सिंपल बजा रहा हूँ। अब इसमें लगाते हैं सितार। सितार के जरिए सितार, तबला भी है गाइस। तो ये था सितार, सितार 2, तानपुरा भी है इस। संतूर,
ऑर्गन, पाइप ऑर्गन, सो गाइस ये थे इसके अंदर कुछ बीट्स और कुछ स्टाइल्स, कुछ सॉन्ग्स। सो ये था मेरा बेसिक यामाहा कीबोर्ड। आपको अच्छा लगे तो ज़रूर परचेज़ करना। इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अमेज़न से तो मैंने नहीं लिया था, बट मैं उसकी दूँगा। ऑनलाइन तो वहीं से आ सकता है या फ्लिपकार्ट के दे दूँगा। तो ये मैंने ऑफलाइन ख़रीदा था यहाँ मेरे लोकल एरिया से ही। तो ये मुझे पड़ा था ऑलमोस्ट 12,000 से थोड़ा ज़्यादा। यस, 12,000 से थोड़ा ज़्यादा मुझे पड़ा था, क्योंकि उसमें और भी कॉस्ट जुड़ी हुई थी मेरे साथ। तो मैं 12,000 प्लस रिवील करता हूँ। तो ये था यामाहा का बेसिक PSR 283 कीबोर्ड। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को। और जो भी नेक्स्ट वीडियो में एक स्पीकर परचेज़ करने वाला हूँ मैं, तो स्टूडियो मेकर का स्पीकर है। हाँ, स्टूडियो मेकर का स्पीकर है। हाँ, कराओके स्पीकर है। तो उसको फिर इससे कनेक्ट करके इसकी उसमें सुनेंगे। तो इसके सैंपल्स देखने के लिए, अगर आपको इसकी वॉइस और इसका सैंपल्स देखना हो, तो मैं एक्चुअल रिकॉर्ड करके फिर नए यूट्यूब पर वीडियो डालूंगा इसी चैनल पे। तो वहाँ से देख लेना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।